दोस्तों आजकल बीमारियां दिनों दिन बढ़ती जा रही है और कई बार लोगों को पता भी नहीं चलता कि उनको क्या बीमारी हो रही है। जी हाँ दोस्तों, कई बार जब हम ऑफिस की सीढ़ियां चढ़ते हैं या फिर कहीं से अपने घर पर आते हैं या ऑफिस जाते हैं तो अचानक से हमारी सांसें फूलने लगती है। और कभी कभार आपने इस बात को समझा भी होगा और कभी कभार आपके साथ ऐसा हुआ भी होगा। लेकिन दोस्तों, सांस फूलना एक आम समस्या नहीं है। सांस लेने में यदि आपको दिक्कत होती है तो इसके पीछे कई सारी बीमारियां होने के कारण छिपे होते हैं। सांस लेने के तरीके से बीमारियों को पता चल सकता है। सांस लेने से गुर्दे, दिल की बीमारी और शुगर आदि का पता लगाया जा सकता है। तो दोस्तों अब आपको बताते हैं कि यदि आपको सांस लेने में परेशानी हो रही है तो आपको कौन सी बीमारी होने का खतरा हो सकता है। दोस्तों सबसे पहले दिल संबंधी बीमारियां। यदि आपकी सांस फूलती है और कभी कभार आपको थकान भी लगती है या फिर सीने में जलन या फिर सीने में दर्द होता है या फिर चक्कर आते हैं तो आप समझ लीजिए कि ये एक तरह से आपको दिल की बीमारी का संकेत दे रहा है। इसको प्लोमरी हाइपरटेंशन का संकेत माना जाता है, जिसकी वजह से ये बीमारी हमारे फेफड़ों के आर्टरी ब्लड प्रेशर को बढ़ा देती है और दिल संबंधी बीमारियां इसकी वजह से हमें हो सकती हैं। दोस्तों एक अनुमान लगाया जाता है कि पेट का कैंसर भी इससे हो सकता है। लगातार यदि बेवजह से आपकी सांस फूल रही है तो ये कैंसर के संकेत भी हो सकते हैं, क्योंकि सांस के टेस्ट से कैंसर का पता भी लगाया जाता है। यदि आपको इस तरीके की समस्या है तो आप अपने को जरूर चिकित्सक यानी कि डॉक्टर से जरूर चेकअप करवाएं। मोटापा, कभी कभार दोस्तों शारीरिक गतिविधियां करने में दिक्कतें आती हैं। छाती या फिर गले के आसपास जो हमारी चर्बी होती है, जिसके कारण जो मोटे लोग हैं उन्हें सांस लेने में दिक्कत आती है। इसकी वजह मोटापा भी होता है। मोटे लोग जो होते हैं उनकी सांस में मीथेन और हाइड्रोजन गैस की मात्रा बढ़ जाती है और यही वजह है कि वे ठीक तरह से सांस नहीं ले पाते हैं। डायबिटीज़ होने का खतरा। दोस्तों ऐसा भी माना जाता है कि अगर सांस आपकी लगातार फूल रही है तो आपको डायबिटीज की समस्या भी हो सकती है। यही नहीं, इसके अलावा अस्थमा होने के संकेत भी इससे मिलते हैं। यदि आपको सांस लेने में बार बार तकलीफ होती है तो आप डॉक्टर को इस बारे में जरूर बताएं। दोस्तों गुर्दे भी फेल होना एक संकेत है सांस फूलने का। दोस्तों गुर्दा फेल होने के संकेत भी सांस के जरिए पता लगाया जा सकता है, क्योंकि जब हमारे खून में यूरिया का स्तर बढ़ जाता है तो इससे एक तो मुंह से बदबू आती है, दूसरा सांस भी जल्दी जल्दी फूलने लगती है और मुंह का स्वाद भी खराब हो जाता है। और इस तरह से यदि आपको हो रहा है या फिर आपकी सांस इस वजह से फूल रही है तो दोस्तों ये गुर्दे फेल होने के मुख्य लक्षण हैं। निमोनिया दोस्तों, जी हाँ, निमोनिया भी सांस फूलने का एक सिम्टम है, यानी कि अगर लगातार सांसें फूल रही है तो ये निमोनिया का लक्षण हो सकता है, क्योंकि हमारी जो श्वास की नली है उस पर एक अलग तरीके का बैक्टीरिया जम जाता है जो कि सांस लेने में रुकावट को करता है, यानी कि फेफड़ों तक हमारे ऑक्सीजन को नहीं पहुंचा पाता है और इस वजह से ब्लड ऑक्सीजन की कमी हमारे शरीर में जाती है और निमोनिया जैसी बीमारी आसानी से हमें लग जाती है। दोस्तों सांस लेने में तकलीफ की सबसे बड़ी वजह होती है वायु का प्रदूषण होना। जब गंदी और जहरीली गैसें हमारी श्वास नली पर पहुंचती हैं तो उसकी वजह से हमें श्वास संबंधी दिक्कतें होने लगती है। जो लोग धूम्रपान यानी सिगरेट का सेवन अधिक करते हैं या फिर फैक्ट्री के बीच में काम करते हैं, उनको ये बीमारी लगने का खतरा ज़्यादा रहता है। तो दोस्तों जानकारी ही बचाव है। अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो कृपया करके कमेंट देके हमें ज़रूर बताएं। साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों अपना कीमती वक्त हमें देने के लिए।